हेलो। तो आज हम देखेंगे कि हम फीटल हार्ट साउंड कैसे सुन सकते हैं। तो फीटल हार्ट साउंड सुनने के लिए सबसे पहले जो वुमेन होगी उसके हमें साइड में खड़े होना है लिटरली। और जो भी मदर होगी उनके अम्बलाइकस से एंटीरियर फोसा, ठीक है, अम्बलाइकल और एंटीरियर फोसा से एक इमेजिनरी लाइन बनाएंगे। और उस इमेजिनरी लाइन के सेंट्रल पार्ट में हम क्या करेंगे, फिटल हार्ट साउंड सुनेंगे। वो सेंट्रल पार्ट वो होना चाहिए जहाँ से, जैसे मैंने अपने पहले के वीडियोस में बताया था लिपॉड मैन्यूअर में, कि हम जो थर्ड वाला होता है जिसमें हम देखते हैं कि बैक कहाँ है और फिंगर्स वगैरह डिजिट एक्सट्रीमिटीज़ कहाँ हैं, उसमें जो भी बैक होगी, बैक से हम ये देखेंगे जिस साइड बच्चे की बैक होगी वहाँ हम एक लाइन बना के मिड उसमें पार्ट में देखेंगे। और फिर हमें क्या करना है, एक बार हमें पता चल गया मिड पॉइंट बना दे, उसके बाद हमें या तो हम पिनार्ड का यूज़ कर सकते हैं या तो स्टेथ का यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे अभी यहाँ पे पिनार्ड है तो पिनार्ड का ये पार्ट जो खुला हुआ है, होलो पार्ट है, उसे हमें यहाँ पे रखना है मिड में, और फिंगर्स वगैरह को रिमूव कर देना है, अपना हाथ को रिमूव कर देना है, नॉर्मल अपने ईयर्स वगैरह कान वगैरह लगा के सुनना है यहाँ पे। ठीक है, तो हमें फिटल हार्ट साउंड सुनेंगे। थैंक यू।